अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, होप यू ऑल आर डूइंग गुड। वेलकम टू अनदर वीडियो। तो गाइस, आज हम जा रहे हैं पाकिस्तान की मोस्ट फेवरेट एडवेंचर टूरर बाइक जो कि पाकिस्तान में सबसे ज़्यादा यूज़ की जाती है। मैं बात कर रहा हूँ जोंक्शन की RX3 जो कि पाकिस्तान में रोड प्रिंस जो कंपनी है वो इंपोर्ट कर रही है, वो पाकिस्तान में इस टाइम है, इसके डिस्ट्रीब्यूटर है। तो आज हम इसका डिटेल रिव्यू करेंगे। ये जो मॉडल है ये इसका लेटेस्ट मॉडल है। इसमें जो है लास्ट मॉडल की निस्बत थोड़ी सी चेंजेस किए गए हैं, तो ज़रूर हम उसके वो आपके साथ शेयर करेंगे जो इनके नए फीचर्स हैं, और इसके अलावा जो बेसिक इसके फीचर्स हैं वो भी आपके साथ शेयर करेंगे। वीडियो के एंड पे आपको इसकी लेटेस्ट प्राइस बताएंगे जो ऑन पे मिलती है, और उसके अलावा जो बुकिंग पे प्राइस है वो भी आपके साथ शेयर करेंगे। और लास्ट पे आप इसके हम साउंड टेस्ट भी आपको करवाएंगे। तो चलते हैं वीडियो की तरफ, और वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा, और अपना ओपिनियन हमें कमेंट सेक्शन में बताइएगा। थैंक यू सो मच। लेट्स गो टू द वीडियो। इस बाइक की रिव्यू को स्टार्ट करने से पहले इस बात को हम जो है वो कंसिडर कर लेते हैं कि ये बाइक की कैटेगरी कौन सी है। बेसिकली ये जो बाइक है ये एडवेंचर टूरिंग बाइक है, ना कि ये कोई मोटोक्रॉस है, क्योंकि बहुत सारे लोग इस बाइक को जो है वो कंपैरिजन करते हैं मोटोक्रॉस जो आपकी ट्रेल बाइक्स होती हैं उनके साथ, जो कि टोटली अनफेयर होगा इसके साथ, क्योंकि ये उस कैटेगरी में लाई नहीं करती। तो इस बाइक की सबसे फेमस होने की रीज़न ये है कि इसकी बिल्ड क्वालिटी बहुत अच्छी है, और इसका जो इंजन है वो स्पेशली बहुत ज़्यादा रिलायबल है। तो स्टार्ट करते हैं फ्रंट से। तो फ्रंट पे आपको जो है बड़ी प्यारी सी शेप की जो है आपको हेडलाइट मिलती है, लेकिन इसकी जो लाइट है, इसकी थ्रोइंग है, इसका बीम जो है ये बहुत ही फारिग किस्म का। लाइक आपको इस लाइट के साथ आप कभी भी आप राइड नहीं कर सकते इन लो लाइट सिचुएशन। लाइक आप अगर लॉन्ग राइड पे हैं तो आप तो बिल्कुल भी आप इस पर रिलाई नहीं कर सकते। इवन कि आपको सिटी राइड में आप थोड़ा सा कंफर्टेबल हो सकते हैं, और अदरवाइज आप अगर लॉन्ग रूट पे निकलते हैं तो ये आपके लिए बिल्कुल भी नहीं बनी है। इस लाइट के साथ आपको एक्सटर्नल लाइट्स ज़रूर इस्तेमाल करनी पड़ेंगी। जैसा कि आप देख सकते हैं इस टाइम भी बाइक पे आपको एक्सटर्नल लाइट्स लगी हुई नज़र आ रही हैं, जो कि काफ़ी स्पोर्टिव होती है जब आप लॉन्ग टूर पे जाते हैं जहाँ पे आपको जो है लाइट्स नहीं अवेलेबल होती, या आप टूरिंग करते हैं कहीं नॉर्थ वगैरह का, तो वहाँ पे लाइट्स नहीं होती रोड पे, तो उसके लिए आप एक्सटर्नल लाइट्स की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है। लेकिन इस टाइम जो लाइट्स हैं ये भी थोड़ी सी रीज़नेबल है, लेकिन अगर आप लॉन्ग टूर पे जाते हैं तो डेफिनेटली आपको और ज़्यादा जो है इसमें लाइट्स ऐड करना पड़ेंगी। फ्रंट की फेंडर की बात करें, फ्रंट पे आप देख सकते हैं कि दो किस्म के इसका एक ऊपर फेंडर है, और उसके नीचे एक टायर के साथ भी फेंडर इंक्लूड किया गया है। ऊपर वाला जो है वो इसकी नोज़ कहलाती है, वो अब काफ़ी आप देख सकते हैं कि रिजेंबलेंस रखती है BMW से, लेकिन हम ये तो नहीं कह सकते कि बिल्कुल कॉपी है, लेकिन उससे काफ़ी रिजेंबलेंस रखती है। नीचे आपको जो है फेंडर मिलता है, मड गार्ड मिलता है, जो कि सिक्योर करता है इस चीज़ को कि आपकी बाइक पे जो है मड वगैरह ना पड़े। फ्रंट की नोज जो है काफ़ी अट्रैक्टिव लुक की है, जो कि बाइक की लुक को और भी ज़्यादा अट्रैक्टिव बना रही है। ऑब्वियसली एक एडवेंचर टूरिंग बाइक है, तो ये काफ़ी अच्छी इसको लुक भी दे रही है इस बाइक को। इस हेडलाइट के साथ साथ आपको इसके जो है इंडिकेटर्स भी मिलते हैं इसमें। फ्रंट की सस्पेंशन की बात करें तो आपको अप्स एंड डाउन जो है फॉक्स मिलते हैं, जो कि काफ़ी अच्छा ट्रैवल है इनका, और काफ़ी अच्छी जो है सस्पेंशन भी प्रोवाइड करते हैं आपको। फ्रंट पे आपको जो है स्पोक वाला रिम मिलता है, जो कि 19 इंच का है। ये RX3 का लेटेस्ट मॉडल है, इसमें इन्होंने 19 इंच का जो है आपको फ्रंट पे जो है रिम दिया है, जिस पे आपको 100/90 का टायर दिया है। ये जो रिम है ये स्पोक के साथ आया है, ऑल्दो कि ये जोंक्शन की जो बाइक्स हैं ओरिजिनल जोंक्शन प्रोड्यूस करता है, उसकी जो बाइक्स में आपको अलॉयज़ भी मिल जाते हैं। अलॉयज़ उन लोगों को ज़्यादा अट्रैक्ट करते हैं जो ट्यूबलेस टायर्स वगैरह यूज़ करते हैं और इस चीज़ से यूज टू हो जाते हैं, तो फिर वो लोग जो हैं अलॉयज़ इस बाइक में लेते हैं। ऑल्दो कि अगर आपने ऑफ रोडिंग वगैरह पे जाना है तो आपके लिए स्पोक्स वाले रिम जो हैं वो ज़्यादा कंफर्टेबल और ज़्यादा ड्यूरेबल होते हैं। फ्रंट की अगर हम ब्रेकिंग की बात करें तो फ्रंट पे आपको ड्यूल पिस्टन कैलिपर के साथ ब्रेकिंग दी गई है, जो कि इस बाइक की जो वेट के अकॉर्डिंग जो है वो बिल्कुल भी सूट नहीं कर रही। लाइक इस बाइक का जो ड्राई वेट जो है तकरीबन 180 kg है, और इसके बाद अगर इसमें आप ऐड कर लें कि जो फ्यूल वगैरह ऐड कर लेंगे तो तकरीबन 190 के अराउंड हो जाएगा। तो इस बाइक का जो वेट है उसके अकॉर्डिंग जो फ्रंट की ब्रेकिंग है वो बिल्कुल भी सूटेबल नहीं है। इसका डिस्क का साइज़ और इसके जो पिस्टन कैलिपर का साइज़ है वो थोड़ा कम है कि इस इतनी हैवी जो वेट वाली मशीन जो होगी उसको स्टॉपिंग पावर भी उसके अकॉर्डिंग ही प्रोवाइड करनी चाहिए। लाइक आपने देखा होगा कि लास्ट मेरा रिव्यू जो था
वो बेनेली 302S का था, तो उसमें उन्होंने फ्रंट पे जो है ड्यूल पिस्टन कैलिपर के साथ ड्यूल डिस्क ब्रेक दी थी, और उसकी जो ब्रेकिंग थी वो ABS के साथ भी थी और ड्यूल डिस्क ब्रेक थी, जो कि काफ़ी अच्छी स्टॉपिंग पावर प्रोड्यूस करती है उस वेट की बाइक थी। इसका बाइक का वेट भी अप्रॉक्सीमेट उसी बाइक के अराउंड आ जाता है, इसलिए इसके फ्रंट पे भी ब्रेकिंग जो है थोड़ी बेहतर करनी चाहिए, जो कि बिल्कुल भी नहीं की गई। ओवरवेट होने की वजह से इस बाइक की ब्रेकिंग जो है फ्रंट की बहुत एवरेज सी ब्रेकिंग है। अलबत्ता अगर आप इसको प्रॉपर टेक्निक के साथ बोथ ब्रेक और इंजन ब्रेक्स को भी यूज़ करते हैं तो ये आपको काफ़ी रीजनेबल सी स्टॉपिंग पावर भी प्रोड्यूस कर देगी। नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं इसके इंजन की। तो इंजन जो इसमें यूज़ किया गया है वो NC250 इंजन यूज़ किया है, जो कि काफ़ी रिलायबल इंजन है और वर्ल्ड वाइड काफ़ी उसकी जो है ड्यूरेबिलिटी और उसकी जो परफॉर्मेंस है काफ़ी जो एक्सेप्टेबल है। इसमें जो बेसिकली जो है सिंगल सिलेंडर ये इंजन है, तो जो लोग साउंड वगैरह से काफ़ी इम्प्रेस्ड होते हैं उन लोगों के लिए ये इंजन बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि ये सिंगल सिलेंडर इंजन होने की वजह से ये साउंड इतनी ज़्यादा प्रोड्यूस नहीं करता। ये 4 स्ट्रोक सिंगल सिलेंडर लिक्विड कूल इंजन है, जो कि बैलेंसर के साथ आता है। इनलेट आउटलेट पे दोनों पे इनके दो वॉल्व होते हैं, मीन्स के ये 4 वॉल्व इंजन है। इसका जो बोर है वो 77 मिलीमीटर है और इसका जो स्ट्रोक है वो 53.6 mm है, तो जो तकरीबन 25.5 हॉर्स पावर प्रोड्यूस करता है। कंप्रेशन रेशियो की बात करें तो 11.5 इसकी कंप्रेशन रेशियो है, तो ये डेफिनेटली इसमें रिकमेंडेड जो है हाई ऑक्टेन है। ये इंजन जो है बेसिकली ये EFI बेस्ड है, तो इसकी परफॉर्मेंस जो है वो काफ़ी बेहतर हो जाती है और इसकी जो है फ्यूल एवरेज वो भी काफ़ी एक्सेप्टेबल होती है। इसमें जो EFI यूज़ किया गया वो डेल्फी का EFI यूज़ किया गया है और ये इंजन जो है वो 6 स्पीड ट्रांसमिशन के साथ आता है, जो कि काफ़ी स्मूथ गियर शिफ्टिंग के साथ आता है। फ्यूल इकोनॉमी के अकॉर्डिंग ये इंजन तकरीबन 25 to 30 किलोमीटर पर लीटर करता है, जो कि काफ़ी एक एक्सेप्टेबल फिगर्स हैं। इसमें आपको फ्रंट पे देख सकते हैं कि इंजन के साथ सेफ गार्ड लगाया गया था, जो कि डिफ़ॉल्ट इस बाइक के साथ आता है और काफ़ी स्ट्रॉन्ग है और ये काफ़ी इंजन को प्रोटेक्शन भी प्रोवाइड करता है। ऑयल कैपेसिटी की बात करें तो इसमें जो इंजन ऑयल यूज़ किया जाता है वो तकरीबन 1.7 लीटर इसमें इंजन ऑयल डलता है। अगर इसकी अच्छी परफॉर्मेंस लेनी है तो इसमें डेफिनेटली आप किसी अच्छे ब्रांड का लाइक लिक्विड मोली का आप जो है इंजन ऑयल चूज़ करें। फुटरेस्ट जो हैं इसके रिट्रैक्टेबल हैं, जो कि आपको काफ़ी स्पोर्टिव होते हैं जब आप लॉन्ग रूट्स पर जाते हैं। इंजन के फ्रंट पे आपको जो है इसके जो रेडिएटर भी मिलता है, क्योंकि ये लिक्विड कूल इंजन है तो इसके फ्रंट पे आपको रेडिएटर भी मिलता है, जो कि एक नॉर्मल साइज़ का रेडिएटर प्रोवाइड किया गया है, तो काफ़ी अच्छी इसकी कूलिंग भी हो जाती है और ताकि परफॉर्मेंस में जो है काफ़ी बेहतरी आ जाए। फ्यूल टैंक की बात कर लेते हैं हम। नेक्स्ट हम इसके फ्यूल टैंक की बात कर लेते हैं। तो फ्यूल टैंक इसमें जो है वो 16 लीटर का है, तो एवरेज आपको तकरीबन 25 to 30 किलोमीटर की है, तो अराउंड आपके एक टैंक के साथ आप तकरीबन 400 किलोमीटर एक टैंक के साथ आप इजीली कर सकते हैं। इसमें 2.5 लीटर जो है रिजर्व में भी होता है। तो शेप इसकी जो फ्यूल टैंक की है वो काफ़ी जो है एडवेंचर टूरिस्ट बाइक की तरह है। इसके साथ थोड़ी सी फेयरिंग भी दी गई है, जो कि काफ़ी इसकी लुक को भी अच्छे अट्रैक्टिव बना रही है। इंस्ट्रूमेंटल क्लस्टर गेज की बात करें तो इसमें बड़ा सिंपल सा इसमें इंस्ट्रूमेंटल पैनल दिया गया है, जिसमें आप देख सकते हैं कि जो भी बेसिक ऑप्शंस होते हैं फ्यूल गेज, गियर इंडिकेटर, माइलेज, ट्रिप मीटर और इसके अलावा न्यूट्रल का और दूसरे जितने भी ऑप्शंस हैं वो आपको आपके क्लस्टर गेज में मिलते हैं। RPM मीटर जो है आपको जो है एनालॉग रीडिंग देता है, बाकी सारी जो रीडिंग है वो आपको डिस्प्ले पे मिलती है, जो कि डिजिटल डिस्प्ले है। इसमें आपको फ्रंट पे जो है चार्जर भी इन्होंने इंक्लूड किया है, जिसमें आपको USB के साथ भी चार्जर दिया गया है और इसके अलावा 12 वॉट का आपको कार चार्जर भी दिया गया है, जो कि काफ़ी अच्छी चीज़ है। हालांकि जोंक्शन की जो बाइक्स पुरानी आती थी उनमें ये चीज़ें इंक्लूड नहीं की जाती थी बाय डिफ़ॉल्ट, लेकिन इस दफ़ा इन्होंने ये जो मॉडल्स हैं लास्ट के मॉडल्स हैं उनमें इंक्लूड की थी ये चीज़ें, जो कि काफ़ी अच्छी चीज़ है। इसमें आपको एक्सटर्नल किसी किस्म के कोई चार्जर की ज़रूरत नहीं है, तो इसलिए ये एक प्लस पॉइंट है इस मॉडल के साथ। तो नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं रेयर की जो है सस्पेंशन की। तो रेयर पे आपको मोनोशॉक दिया गया है, जो कि काफ़ी अच्छी जो है सस्पेंशन प्रोवाइड करता है और ये जो है सस्पेंशन ये एडजस्टेबल भी है। तो ये सस्पेंशन जो है मोनोशॉक जो होती है वो कंपैरेटिवली ड्यूल शॉक के थोड़ी सी ज़्यादा रिलायबल होती है और स्पेशली कॉर्नरिंग पे काफ़ी आपको हेल्प आउट करती है, काफ़ी अच्छी आपको सस्पेंशन प्रोवाइड करती है। अगर इसकी हम रेयर के टायर की बात करें
लें तो रेयर पे आपको 17 इंच के स्पोक्स दिए गए हैं, रिम दिया गया है जिस पे आपको 130/70 का टायर दिया गया है। ये टायर जो है काफ़ी डिसेंट किस्म का टायर है, काफ़ी डिसेंट लुक भी देता है और इसकी जो परफॉर्मेंस है वो भी एक डिसेंट किस्म की है। लेकिन आप इसको अपनी रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग इसको टायर्स को चेंज कर सकते हैं। इसका साइज़ भी आप इंक्रीज़ कर सकते हैं। बैक पे जो है आप टायर का साइज़ अप्रॉक्सीमेट 150 तक इंक्रीज़ कर सकते हैं ईजिली। वो इस पर किसी भी ऑल्ट्रेशन के बगैर जो है वो एडजस्ट हो जाएगा। बैक पे आपको इन्होंने सिंगल पिस्टन कैलिपर के साथ जो है ब्रेकिंग दी गई है जो कि काफ़ी अच्छी स्टॉपिंग पावर भी प्रोड्यूस करती है। बैक में जो पिस्टन कैलिपर यूज़ किया गया है वो बड़ा यूज़ किया है, जिस तरह नॉर्मली आपके YBR वगैरह में जो फ्रंट पे आपकी डिस्प्ले दी होती है उसमें आपको वहाँ पे बड़ा जो है कि पिस्टन कैलिपर यूज़ किया जाता है। तो उसी तरह यहाँ पे भी इन्होंने बड़ा जो है पिस्टन कैलिपर यूज़ किया है जो कि काफ़ी अच्छी स्टॉपिंग पावर प्रोड्यूस करता है इस बाइक के अकॉर्डिंग। लेकिन फ्रंट की सस्पेंशन जो है वो काफ़ी कंसर्नेबल है। लेकिन अगर आप टेक्निक के साथ इन दोनों ब्रेक्स को और साथ में इंजन ब्रेक्स को यूज़ करते हैं तो काफ़ी अच्छी स्टॉपिंग पावर भी प्रोड्यूस कर देती है ये। बैक की लाइट की बात करें तो बैक पे आपको LED बेस्ड जो है लाइट दी गई है और इसके अलावा आपको एक नंबर प्लेट के लिए भी एक्स्ट्रा लाइट दी गई है जो कि आपकी हाईलाइट करेगी आपके नंबर प्लेट को। काफ़ी डिसेंट किस्म की इन्होंने LED बेस्ड जो है बैक की लाइट दी है, काफ़ी अच्छी लुक भी दे रही है। और इस बैक लाइट के साथ इसके जो बैक के इंडिकेटर्स हैं वो भी इसके साथ ही इनग्रेव्ड हैं। बिल्कुल लाइट के बिल्कुल पास ही आपको जो है इसका जो है साइलेंसर भी मिलता है। बेसिकली ये बाइक जो है यूरो 5 टेक्नोलॉजी की सर्टिफिकेशन के साथ जो है बनाई गई है, तो इसका जो साउंड है वो बिल्कुल ही मिनिमल सा है, आपको बहुत लो साउंड आपको मिलता है इसमें। अगर आप टूरिंग पे जा रहे हैं तो ये इतना लाउड साउंड जो होता है वो आपको खुद को भी डिस्टर्बेंस क्रिएट कर देता है। तो काफ़ी डिसेंट सा इन्होंने जो एग्जॉस्ट लगाया है जिसकी साउंड आपको भी अभी सुनवाते हैं। इसको भी ऑन बंद। और इसका जो साइलेंसर इस तरह डिज़ाइन किया गया कि अगर आप पानी में भी से भी गुजरेंगे बाइक को लेके तो आपको बिल्कुल भी परेशानी नहीं होगी। ये साइलेंसर थोड़ा सा ऊंचा डिज़ाइन किया गया है ताकि आप कहीं पानी वाले एरियाज़ में भी गुजर रहे हैं ऑफ रोडिंग के दौरान तो इजीली आपको ये किसी किस्म की परेशानी के बगैर आपको गुजार देगी पानी में से। इस साइलेंसर की वजह से जो इस राइट साइड का जो साइड बॉक्स है वो भी थोड़ा सा जो है इसको डिज़ाइन को थोड़ा चेंज किया गया है, उसको कर्व दी गई है जिसकी वजह से उसकी कैपेसिटी थोड़ी कम हो जाती है। बैक के दोनों जो साइड बॉक्स हैं वो वाटरप्रूफ हैं और हाई क्वालिटी के बने हुए हैं। बिल्कुल भी अगर आप वॉश भी करवाते हैं ड्यूरिंग आप रेन भी लेके जाते हैं तो इसमें टोटली वाटरप्रूफ ये हैं जो साइड बॉक्स हैं। तो आपको किसी किस्म की टेंशन की ज़रूरत नहीं है अगर आप जो है लॉन्ग राइड पे जाते हैं और आपको किसी किस्म की बारिश की टेंशन नहीं होनी चाहिए अगर आप इस बाइक को लेके जा रहे हैं। इस बाइक को लेके जाते हुए इन साइड बॉक्स के साथ आपको किसी किस्म की कोई परेशानी नहीं होगी। तो नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं इसकी राइडिंग पोस्चर की। तो राइडिंग पोस्चर में सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो होती है वो इसकी सीट होती है। इस
RX3 की जो सीट है बिल्कुल भी कंफर्टेबल नहीं है। इस पर आपको डेफिनेटली एक्सटर्नल जो है कुछ ना कुछ ऐड करना पड़ता है। अगर आप लॉन्ग रूट पे जा रहे हैं तो ये आपके लिए बिल्कुल भी कंफर्टेबल सीट नहीं है। और आप देख सकते हैं कि इस टाइम भी जो है ऑनर ने इस पर आपको एयर कुशन जो है वो इंक्लूड किया है ताकि थोड़ा सा कंफर्टेबल फील करें इस सीट के साथ। अच्छा, नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं इसके राइडिंग पोस्चर की। राइडिंग पोस्चर इसका थोड़ा सा कंफर्टेबल नहीं है। राइडिंग पोस्चर जो है इसका लिटिल बिट एग्रेसिव हो जाता है, जैसे आपका स्पोर्ट्स बाइक्स में होता है, थोड़ा सा लीन को वाला एग्रेसिव जो क्रॉस लेग्स आप देख सकते हैं कि इस तरह इसका जो है राइडिंग पोस्चर जो जाता है, जो कि थोड़ा सा थका देने वाला हो सकता है। लेकिन अगर आप इस चीज़ से यूज टू हो जाते हैं तो फिर ये आप किसी किस्म का कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाला इस पर आपको। लेकिन काफ़ी कंफर्टेबल सा इसका राइडिंग पोस्चर है, सारा अपराइट सा है, तो इतना भी आपको जो है डिस्कम्फर्ट नहीं फील करवाएगा। तो हम कुछ इसकी डायमेंशंस की बात कर रहे थे। तो इसकी जो ओवरऑल लेंथ है वो 2130 mm है और इसकी जो ओवरऑल विड्थ है वो 868 mm है। इसकी जो ओवरऑल हाइट है वो 1260 mm है और इसकी जो व्हील बेस है वो 1400 mm है। सीट हाइट जो है इसकी नॉर्मली जो आपके बाइक्स आते हैं उसी की तरह की सीट हाइट है, जो कि तकरीबन 795 मिलीमीटर है और इसकी जो ग्राउंड क्लियरेंस है वो 210 मिलीमीटर है। अगर हम इसकी प्राइस की बात करें तो इसकी एग्जैक्ट प्राइस जो है वो मैं आपको मेंशन कर दूंगा कि ये बुकिंग पे और ये ऑन पे किस तरह मिल रही है, क्योंकि डेफिनेटली इस टाइम तो आपको यामाहा जो है DX वो आपको ऑन पे मिल रहा है, तो ये बाइक तो डेफिनेटली थोड़ी सी ऑन पे मिलती हैं क्योंकि इस पर बुकिंग ही होती है, आपको इंपोर्ट करवानी पड़ती है बाइक। तो उसके लिए आपको मैं जो करंट जो है इसकी प्राइस जो है ऑन रोड प्राइस और जो बुकिंग के साथ है वो आपके साथ ज़रूर शेयर करूंगा। सो दैट इज़ इट फ्रॉम टुडेज वीडियो। होप आपको वीडियो अच्छी लगी होगी, तो इस वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा और अपना ओपिनियन हमें कमेंट सेक्शन में बताइएगा। सो सी यू इंशाल्लाह इन नेक्स्ट वीडियो। सो स्टे ट्यून्ड। अल्लाह हाफिज़।